दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने मोटोरोला फ़ोन में कैसे अपने रैम को एक्सपेंड कर सकते हो, मतलब कि आप अपने रैम को कैसे बढ़ा सकते हो। आज की इस वीडियो में आपको ये पूरी तरीके से मैं सिखा दूँगा। तो इसके लिए आप लोग को अपने फ़ोन के सेटिंग्स के अंदर आ जाना है और इसके बाद आप लोग को नीचे स्क्रॉल करके आना है सबसे। फिर यहाँ पे आप लोग को सिस्टम का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, मैं आपको ये मार्क करके दिखा देता हूँ, ये वाला ऑप्शन आप लोग को बस इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग इस पे क्लिक करोगे आपको सबसे लास्ट वाला ऑप्शन परफॉर्मेंस पे क्लिक करके यहाँ पर दूसरा ऑप्शन रैम बूस्ट देखने को मिल जाएगा, आप लोग को इसे ऑन कर देना है। और यहाँ से आप लोग जितने जीबी अपने रैम को एक्सटेंड करना चाहते हो आप लोग को बस यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और आप लोग अपने रैम को आसानी से बढ़ा सकोगे यहाँ से।